अस्सलामुअलैकुम। मंगला डैम बट फिश हंटर, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे देखने का। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दुआओं में याद रखिए। बहुत प्यारा मौसम है आज। ये देखे डोरें लगी हुई हैं और बहुत प्यारा पॉइंट है। हल्की हल्की सी हवा चल रही है। अभी तकरीबन आए 20 मिनट हो गए हैं, अभी तक कोई चाल नहीं निकली।